ये लड़का एक वीडियो में देखता है कि अब मार्केट में ऐसा मार्कर आ गया है जिससे लिखते हैं तो पेड़ पौधे उगते हैं, लेकिन इस लड़के को वीडियो पर यकीन नहीं होता है। तो ये लड़का भी सेम इसी मार्कर स्प्रे को ऑर्डर कर मंगा लेता है, फिर उसको बाहर निकाल लेता है और इसके ग्लू को इस स्प्रे वाले डिब्बे में भर देता है और फिर उस डिब्बे में घास भर देता है। और जब उसे दीवार पर लिखता है तो क्या हुआ वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीजें रखी जाएं, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ दारू, तो आप किसको पीना पसंद करोगे? मेरी तरह पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो लास्ट में जब यह लड़का इस स्प्रे से दीवार पर लिखता है तो उससे कोई भी